दोस्तों आज हमारा इंग्लिश रीडिंग का 24th डे है, 24वां दिन है और आज हम सीखने वाले हैं फोनिक साउंड ऑफ UCK। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं वो है UCK। इसमें U का साउंड होगा अ और CK का साउंड होगा क। ये दूसरा क अक। आपको फास्ट बोलना है, प्रॉम्प्ट बोलना है फास्ट। UCK, U का साउंड अ और CK का साउंड क। अक क्या कहना है? अक अक। UCK अक। तो एग्जाम्पल देखते हैं फ्रेंड्स। फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा है DUCK। UCK का हमने अभी कहा अक, D का साउंड होगा ड और UCK का साउंड है अक। तो ड अक डक। अगला है S का साउंड होगा स अक सक। अगला है ST का हिंदी में साउंड होगा, प्रोनाउंस करेंगे स्ट और PL को प्ल। तो स्ट अक स्टक, स्ट अक स्टक स्टक। अगला है प्ल अक प्लग प्लग। तो ड अक डक, स अक सक, स्ट अक स्टक and pluck plug। duck, suck, stuck and plug। आपको स्टार्टिंग के जो अल्फ़ाबेट हैं उसको समझना है, बाकी जहाँ पर UCK होगा उसे हम क्या कहेंगे? अक। ड अक डक, स अक सक, स्ट अक स्टक एंड प्ल अक प्लग। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट हमारा एग्जाम्पल है फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा जो है वो है डक एंड स्टक। डक एंड स्टक। द डक इज स्टक। द डक इज स्टक। सेकेंड एग्जाम्पल है पिक इट अप। पिक इट अप। थर्ड एग्जाम्पल जो है वो है डू नॉट प्लग। डू नॉट प्लग। फोर्थ एग्जाम्पल है suck a mango। suck a mango। फिफ्थ एग्जाम्पल है duck। see the duck। see the duck। सिक्स्थ एग्जाम्पल जो है stuck। stuck in mud। stuck in mud। तो फ्रेंड्स अपने एग्जाम्पल भी देख लिया। आज का हमारा साउंड था UCK। UCK का हिंदी क्या था? अग। और हमने इसके एग्जाम्पल भी देखे, डक, सक, स्टक एंड प्लग। और हमने सेंटेंसेस के एग्जाम्पल भी देख लिए, कैसे हमें रीड करना है। तो फ्रेंड्स आज का लेसन यही खत्म होता है। मिलेंगे अगले लेसन में किसी और नए अल्फ़ाबेट, नए साउंड के साथ। तब तक के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। और इस वीडियो को हर उन सभी तक ज़रूर पहुँचाएँ जिन्हें इंग्लिश रीडिंग करने की के लिए प्रॉब्लम होती है, सीखना चाहते हैं और सीख नहीं पाते हैं किसी भी कारणवश। तो आप इस वीडियो को उन तक जरूर पहुंचाएं और इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू वेरी मच।